और ये अपना हीरो आते हुए, अरे रुक जा। और भाई कैसा? सब बढ़िया। बताओ कैसे? नहीं मैं बहुत अच्छा। और आप बताओ कैसे चल रहे हैं दिन आपके? अरे बहुत अच्छे चल रहे हैं। बाइक का न्यू ट्रैक्टर देखो दोस्तों, 10 लाख रुपए का न्यू ट्रैक्टर है। और बताओ जा रहे हो घर पे? हाँ यार टाइम हो गया जाने का, क्या करें। अच्छा नहीं बहुत अच्छी बात है। मेरे गाइस को येलो करो यार। हाय हेलो, कैसे हो? नहीं तो बहुत अच्छे हैं, आप बताओ। सब बढ़िया है अपना तो। अच्छा ठीक है, चलो बाय बाय। हाँ।